अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है भाई? मेरा नाम है मौज़म और मेरे चैनल का नाम है गूट बूट और मैं आपको दिखा रहा हूँ अपने बजीज पैरोट। ये देखें जी, ये है हमारे पास कॉलोनी। ठीक है जी, ये ऊपर सारी माशाल्लाह मटकी लगी हुई हैं और ये नीचे लाइन में बजीज बैठे हैं। अच्छा, तो एक हमारे भाई हैं, बहुत अच्छे दोस्त हैं, वो मुझे कह रहे थे कि यार आप इस ना जो ये मैंने बनाई हुई है कॉलोनी, इसमें पंखा वगैरह लगा लें। यार पहली बात तो ये है कि ये देखो आप मेरी कॉलोनी, वो सामने से भी मैंने बड़ी सी जाली लगाई हुई है, जिस तरफ मैं खड़ा हूँ ये भी जाली लगी हुई है। और ये मैं आपको बाहर से दिखाता हूँ, ये देखें ये जाली है। ठीक है, ये है हमारी कॉलोनी। ये देखें, ये ऊपर बेरी का दरख्त है, ये सारा दिन छाएँ करके खड़ता है। ठीक है, ये हमारे कॉलोनी की एक साइड है, ये है फ्रंट। ये कॉलोनी बनाते वक्त मुझसे एक गलती हो गई थी, ये मैंने फ्रंट छोटा बनाया था। इसकी जो जाली थी ना, ये ऊपर तक बनानी थी। ठीक है, चलें तो नेक्स्ट टाइम अल्लाह खैर करेगा। अच्छा, तो मैं आपको दूसरी दिखाता हूँ। ये देखें जी, ये दूसरी तरफ है, ये भी बड़ी सी जाली लगी हुई है। ये हवा एक साइड से अंदर जाती है और दूसरी साइड से निकलती है। ठीक है, और ये देखें, ये है हमारी कॉलोनी। ये देखें, ये कॉलोनी है। ये इधर से भी छाएँ आ जाती है, आधे दिन बाद इधर से भी छाएँ हैं और ठंडी हवा चलती है, इतनी गर्मी नहीं होती। लेकिन मसला ये है कि इन परिंदों को रेस्ट देना बहुत लाजमी है, क्योंकि हम पूरे 7-8 महीने 9 महीने इनसे ब्रीड लेते हैं, तो हमें चाहिए कि हम कुछ दिन इनको रेस्ट ज़रूर दें। तो इस टाइम में हम मेडिसन वगैरह भी मैं देना बंद कर देता हूँ, क्योंकि गर्मी होती है बहुत ज़्यादा, तो इसलिए मैं इनकी मेडिसन बंद कर देते हैं। और अब मैं कोशिश करूँगा कुछ दिनों तक इनकी मटकियाँ वगैरह सब उतार देंगे। ठीक है, और फिर जब इंशाल्लाह अगस्त का महीना आएगा तो फिर हम इनकी ब्रीड कराएंगे। ठीक है जी, तो ये देखें, सुबह मैंने इनको पानी डाला था, ये थोड़ा ख़राब हो गया है। अब और पानी मैं ले आया हूँ, वो इसमें डालेंगे ताकि ये सारा दिन साफ़ पानी पिए। ये देखें जी, ये मैंने और पानी डाल दिया है। ये देखें, ये ऊपर भी बैठे हैं माशाल्लाह परिंदे हमारे, और नीचे भी है। ये देखें, ये पत्ते बैठे हैं माशाल्लाह से। ये आज मेरे नीचे आ गए, इसका भाई है, इसको पकड़ के फिर ऊपर ही डाल देते हैं, बल्कि इसको नहीं डालते, ये फिर सही रहेगा। चले, ये देखें जी, ये हमारी अंदर कॉलोनी का व्यू है। ये देखें, इस तरफ भी खुला माहौल है और छाएँ वगैरह भी है, और इस तरफ देखें तो इस तरफ भी खुला माहौल है और छाएँ वगैरह है। ठीक है, ये पिंजरा मैंने बनाया था फिंच के लिए, फिंच मैंने रखी भी थी, लेकिन मसला ये हो गया था कि फिंच का दाना इधर इस टाइम हमारे पास 400 रुपये किलो मिल रहा है, तो मैंने फिंच ख़त्म कर दी थी, क्योंकि वो मुझे बहुत महंगी पड़ रही थी। ये परिंदे जो हैं बजरी, माशाल्लाह ये बाजरा भी खा लेते हैं, रोटी भी खा लेते हैं, और कोई फ्रूट वगैरह के छिलके वगैरह डाल दें तो वो भी खा लेते हैं। ठीक है, अब मौसम है तरबूज का, तो तरबूज भी मैं डालता हूँ सरोगात, वो भी खा लेते हैं, इसलिए ये हमें इतने कोई महंगे नहीं पड़ते। ठीक है जी, ये देखें। अच्छा, तो दूसरी बात ये है कि काफ़ी सारे दोस्त कहते हैं कि यार आप हमें कुछ चिप्स सेल करें या बड़े बड़ी बगीचे। यार मैं पट्ठे देता हूँ 600 रुपये का, और बड़ा नहीं दूंगा, बड़े उस वक्त दूंगा जब ये मैं मटके उतार दूंगा। एक बात, और दूसरी बात ये है कि इंडिया के एक भाई हैं, उन्होंने मुझे मैसेज किया कि यार मुझे परिंदे चाहिए। तो बात ये है कि भाई इंडिया वाले भी हमारे भाई हैं, और वो इधर हैं हमारे पास, ले जाएं, हम उधर बेच तो नहीं सकते 10, 20, 30, 50 या 100 जोड़े। ठीक है, इधर हैं, भाई की खिदमत भी करेंगे और जोड़े भी देंगे जो हमसे होगी इंशाल्लाह। तो मैं आपको थोड़ी सी इनकी ब्रीड भी दिखा देता हूँ। ठीक है, जो अभी भी हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह आ रही है। ये देखें, ये हमारे पास है एक मटकी, इसमें माशाल्लाह से हमारे पास 5 चिक्स हैं,
अच्छा, ये 5 चिक्स ये इसलिए हैं कि इधर कोई भी ज़ख्मी होता था चिक्स तो मैं इधर छोड़ देता था। यहाँ की मादी अच्छी है, उसने इनको फीड करा के बड़ा कर दिया है, नर भी और मादा भी। ये मछली खाली हो गई है भाई, ये मछली भी खाली हो गई है। ये मछली देखें तो इसमें 7 अंडे हैं, इसमें देखें तो कुछ नहीं है, इसमें एक फिश बाहर निकला हुआ है, इसको अंदर करके देखते हैं कि और फिश है कि नहीं है। और पीछे नहीं है, सब बाहर आ गए हैं भाई। ठीक है जी, ये देखें ये परिंदे बैठे हैं सारे। इस मछली में देखें तो एक फिश माशाल्लाह से निकला हुआ है, और भी है पता नहीं है, अल्लाह बेहतर जानता है, इसमें कोई नज़र नहीं आ रहा। ये मछली खाली है, ये मछली इसमें तो माशाल्लाह से एक फिश आ गया है। तो ये वाली मछली देख ली है, इस मछली में माशाल्लाह से 1 2 3 4 फिश हैं, और इनको चेक कर लेते हैं यार। आगे हाँ माशाल्लाह से ये चारों ठीक हैं। गर्मियों के दिन है, इसमें कोई अक्सर होता फिश मर जाते हैं, पता नहीं लगता गर्मी की वजह से। ये खाली है मटकी। अच्छा, तो मैं आपको आगे दिखाता हूँ। ये इसमें 4 अंडे हैं, इसमें 2 चिक्स हैं माशाल्लाह, बल्कि एक मादी है एक चिक्स है, इसमें से एक चिक्स निकल गया था बाहर। इधर कुछ नहीं है भाई, इधर 1 2 चिक्स हैं, 2 इसमें से भी भाग गए हैं, इसमें 4 थे। इसमें देखें तो हम इसमें हमारे पास 3 चिक्स हैं माशाल्लाह से। ठीक है जी, ये देखें जी, ये 3 चिक्स हैं हमारे पास माशाल्लाह। क्या इधर कुछ नहीं है, इधर भी कुछ नहीं है। इधर क्या करते हैं, इधर मादी फिर अंडे देने वाली है। अच्छा जी, इसमें है जी हमारे पास 2 चिक्स हैं और 3 4 अंडे भी पड़े हैं। इसमें देखें तो कुछ नहीं है, इसमें 3 अंडे पड़े हैं और मादी अंदर बैठी है। अच्छा जी, ये वाली मछली देखें तो इसमें कुछ नहीं है। आगे चेक करते हैं, इसमें हमारे पास 4 चिक्स हैं माशाल्लाह से। ठीक है जी, ये मछली बिल्कुल इधर जाली के साथ है, यहाँ कहीं बैठे हैं परिंदे। इसमें मादी ने एक अंडा दे दिया है। इस मादी की कहानी ये है कि इस मादी ने पहले बच्चे दिए थे, एक और मादी ने आगे से मारा था, गंजा भी कर दिया था, और इसके बच्चे थे उनको भी मार दिया था। फिर ये अपना घर हासिल करने के लिए उसके साथ लड़ती रही। आखिरकार उसने एक दिन उसके बच्चे मार दिए और फिर इस पर कब्जा करके अब इसने अंडे दिए हुए हैं। अच्छा जी, तो इधर देखें तो इधर कुछ नहीं है, इधर 2 एग हैं, इधर भी कुछ नहीं है, और इसमें मादी ने अंडे दिए हुए हैं। इसमें देखें तो इसमें भी कुछ नहीं है। आगे चलते हैं भाई, आगे इसमें कुछ नहीं है, मादी अंडे देने वाली है, इसमें अंडे भी पड़े हैं और एक चिक्स भी चल रहा है। इसमें 5 अंडे हैं। अच्छा जी, इधर कुछ नहीं है, इसमें 5 अंडे हैं। इस मछली में देखें तो इसमें कुछ नहीं है। इस मछली में अंडे हैं, मादी भी अंदर है। ठीक है, चलो ये देखें जी, ये पत्थर रहते हैं माशाल्लाह से। इधर देखें ये अंडे पड़े हैं, इसमें अंडे हैं, इसमें माशाल्लाह से 2 चिक्स हैं, इसमें कुछ नहीं है। चले तो आगे चलते हैं भाई। इसमें देखें तो इसमें मादी ने अंडे दिए हुए हैं 5 से। अच्छा, इधर देखते हैं, इसमें भी 2 चिक्स हैं, इसकी ये उतार देते हैं, इसकी भी ढक्कन उतार देते हैं, इसकी भी ढक्कन उतार देते हैं, इसका भी ढक्कन उतार देते हैं, इनमें कुछ नहीं है। चलिए इधर आए तो इधर के एग हैं,
इधर 5 एग हैं, इधर 2 एग हैं, इसमें काफ़ी सारे एग हैं, इसमें कुछ नहीं है, इसमें भी कुछ नहीं है, इसमें भी। ये देखें जी, ये हमारे परिंदे उड़ रहे हैं माशाल्लाह से। ठीक है जी, इसके साथ मैं आपसे इजाज़त चाहूँगा। अल्लाह हाफ़िज़।